أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا نسيا حوتهما اتخذ سبيله في البحر عجبا. صدق الله العظيم. محترم دوستو، گزشتہ اتوار کو جیسا کہ میں نے اشارہ کیا تھا، ایک واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اپنی زندگی میں عجیب ہوا تھا. کلام مجید میں اس کو بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا. وہ کون سا واقعہ؟ حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ واقع ہوا تھا. پہلے مختصر میں آپ کو حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں کہوں، اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ حضرت خضر زندہ ہے یا مردہ، انتقال فرما چکے. اس کے بارے میں علماء کا اختلاف. دونوں کے پاس دلائل موجود، جو فرماتے ہیں کہ زندہ ہے ان کے پاس کی دلائل ہے، جو فرماتے ہیں کہ نہیں انتقال فرما گئے ان کے پاس کی دلائل. لیکن آخر میں مثال کے طور پر ایک مثال دوں گا. جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، دنیا سے پردہ فرما دیا، ابھی زندہ ہے، یوں سمجھو. اس میں بھی بہت لوگ اختلاف کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں یا وفات پا گئے. وفات تو پا گئے، لیکن ابھی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں حیات ہیں. چاہے لوگ کیسی ہی بات کریں، بات نہیں سننے کی، یہ عقیدہ ہے. اور بہت سارے دلائل ایک نئی زندگی پر. حدیث میں خود ہے کہ جب کوئی میرے روزے کے سامنے سلام پیش کرتا ہے، میں خود سنتا ہوں، میں خود جواب دیتا ہوں. حدیث میں اس کو بھی بعض لوگ بہت سختی کرتے ہیں. خیر، اس میں بہت اختلاف ہے، خام خواہ بیچ میں کوئی بات آ جائے گی، اس لیے میں چھوڑ دیتا ہوں. بس اتنی ایک بات میں آپ کو لوگوں کو کہہ دیتا ہوں، اگر کوئی آپ کو کوئی بات کہے، ایک دم سے تسلیم نہیں کر لوں. یا تو یوں کہو کہ چلو ہمارے عالم کے پاس، ان کو سمجھاؤ، ہمیں کچھ پتا نہیں. بس اتنا کہہ دینا آپ کو، ان کی بات بھی مت سننا. جس طرح وہ ہماری بات نہیں سنتے تو ہم بھی کیوں سنیں. ہاں، سننی ہو اگر بات تو ایسا کہنے کا، چلو ہم اپنے عالم کے پاس آپ کو لے جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں کیا پتا کہ آپ کیا بات کرتے ہیں. آپ جو دلیل دیتے ہیں وہ دلیل صحیح بھی ہے یا غلط معلوم نہیں، ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں پڑ سکتا. آپ چلو ہمارے ساتھ، بس اتنا کہہ دینا، الجھنا مت زیادہ. فتنے کا زمانہ ہے بہت. ایک آدمی کو میں نے کہا، خود میں، اس آدمی نے کیا کہا معلوم مجھے؟ ریولور سے شوٹ کر دوں گا تجھے میں، ایسا کہا مجھے. کہاں؟ مدینہ پاک میں.
ये बात भाई, बात करो दलील के साथ, तो वो नहीं बात कर, बात थी मुकम्मल, बट आखिर में क्या कह दिया मुझे, अब आगे मत बोलना वरना रिवॉल्वर से शूट कर दूंगा। लो ये तो कोई बात थी, बात करो इल्मे अंदाज में दलाइल के साथ, नहीं बात की। मैं चला गया वहां से, खाम का झगड़ा को कितना हो, ये तो ऐसे बीच में जिमनल बात आई। देखो इतनी वो जिद पर उतर आते हैं, जब कोई दलील नहीं आती ना तो आखिर में बस इस तरह उतर आते हैं। वो आती है ना मसल, कहावत मशहूर है ना, खतियानी बिल्ली खंबा नोचे, ऐसा मामला है। जब दलील से बात नहीं सम, बात नहीं पहुंचती तो फिर बाद में लड़ाई पे उतर आता है आदमी। दूसरी जगह भी ऐसा ही हुआ था मेरे साथ। उस वक्त से मैंने सोच लिया कि इन लोगों के साथ बहस नहीं करने, इनको मानना हो तो माने, ना मानना हो तो वो जाने, अल्लाह हिदायत दे सही। इसलिए मैं आप लोगों से कहता हूं, जब मैं बहस नहीं करता था आपको तो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। बस हमारे उलमा जो फरमाए, जो अकीदे, जो बात, इस पर लब्बे और उस पर जमे रहने का, बस इतना करने का। खैर, तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के बारे में इख्तिलाफ है। एक हदीस में आता है, जिस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए, एक आदमी आए सफेद और सियाह बाल वाले, थोड़े सफेद भी थे थोड़े काले भी थे, और कुछ कलिमात कहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे में आकर। कहने के बाद वहां से रुखसत हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला और हजरत अली रजी अल्लाह तआला, इन दोनों ने फरमाया सहाबा से कि पता है ये कौन आए थे अभी, ठीक है नहीं, रिवायत में है हजरत खिजर थे, रिवायत में है साफ लिखा हुआ है, दोनों उलमा के पास चलाए गए। और इसी तरह इतने वाकियात हैं बुजुर्गों के, औलिया के, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात के, ये भी दलाए गए। अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने भी बयान फरमाए, और इसी तरह मुफस्सिर कुरान अबू हय्यान अंदलुसी, इन्होंने भी बाहर मुहित में बहुत सारे वाकियात बयान फरमाए हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की मुलाकात की। लेकिन दूसरे उलमा यूं फरमाते हैं कि नहीं, वो हयात नहीं है। क्यों? कलामे मस्जिद की आयत से पता चलता है, वमा जअलना लिबशरिन मिन कब्लिकल खुल्द, आपसे पहले किसी बशर के लिए हमने हमेश की नहीं रखी, आपसे पहले जितने भी बशर गुजरे वो तमाम के तमाम फौत हो गए। ये कुरान की दलील, ये सबसे मजबूत दलील है उन उलमा के पास जो यूं फरमाते हैं कि खिजर तो क्या, इनके अलावा कोई जिंदा नहीं सिवाय हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के, इनको आसमानों पे उठा लिए गए, वो हयात हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, वो जिंदा है। इसी बिना पर तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जो फजीलत हासिल है, एक तरफ नबी भी है एक तरफ सहाबी भी है, वो ये दो फजीलत है। इसी बिना पर अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने सहाबा के हालात दिखे, अलीसाबा, उनमें सबसे पहले सहाबी जिसका तस्किरा है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का है। आप ताज्जुब करो, ईसा अलैहिस्सलाम, हाँ, उनके बाद दूसरा नंबर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला, क्या वजह है? शबे मेराज में अंबिया की मुलाकात हुई तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उसी जिस्म के साथ मुलाकात हुई जो जिस्म दुनिया में था, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ईमान की हालत में देखे किसको बोलते सहाबी, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नबी तो थे अपने जमाने में लेकिन इसी जिस्म के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हुई, दीदार हुआ, जियारत हुई, किस बिना पर, किस एतबार से वो सहाबी भी हुई। अल्लामा इब्ने हजर ने फरमाया कि ऐसी अजीब बात बयान फरमाई, एकदम किसी का जहन भी नहीं पहुंच सकता।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام حیات اسی جسم کے ساتھ جو جسم دنیا میں تھا, ان کے بارے میں تو سب کا اتفاق ہے, قرآن میں ہے, قیامت سے پہلے آئیں گے اور امتی بن کے آئیں گے. ایک روایت میں تو یہ بھی ہے کہ انہوں نے دعا مانگی تھی اس امت کی فضیلت کے لیے کہ یا اللہ مجھے اس نبی کے امت میں سے بنا دے, تو اللہ نے دعا قبول فرمائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی مانگی تھی, جلیل القدر نبی, لیکن ان کی دعا قبول نہیں ہوئی. انہوں نے خود فرمایا تھا کہ اس نبی کی امت میں سے مجھے بنا دے ایک امت ہی, ایسی امت کی فضیلت ہے اس امت. خیر, تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ قرآن کی آیت وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, یہ ان علماء کی دلیل ہے جو یوں فرماتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام حیات میں. ایک اور مختصر واقعہ میں آپ کو سناؤں, حیات الحیوان نہیں, یہ واقعہ دلیل حوالہ میں نے دیا آپ کو, انہوں نے بھی حوالے کے ساتھ وہ واقعہ بیان فرمایا ہے, لیکن مجھے وہ حوالہ معلوم نہیں. ہاں یہ معلوم ہے کہ حیات الحیوان میں یہ واقعہ لکھا ہے, پہلے کبھی میں نے سنایا ہو, لیکن اکثر نئے بھی ہیں کتنے جنہوں نے نہ سنا ہو, اس سے میں سنا دیتا ہوں. حضرت خضر کے بارے میں وہ علماء جو یوں کہتے کہ حیات ہے, ایک یہ بھی واقعہ ہے کہ ایک نجومی تھے, ستاروں کو دیکھ کر ستاروں سے کسی بات کا پتہ لگا رہے کہ فلانا ستارہ طلوع ہوا اب کیا ہوگا, یہ بھی ایک علم ہے, یہود اس میں بہت ماہر. تو وہ جو آدمی تھے ایک مرتبہ تھک گئے بیدار رہ کر, انہوں نے اپنی بیوی سے کہا اے فلانی ایک کام کرنا, فلانی جگہ پر ایک ستارہ طلوع ہوگا, وہ جیسے ہی طلوع ہو مجھے بیدار کر. بیوی نے پوچھا کیوں بیدار کروں, کہ وہ طلوع ہونے کے بعد میں جب بیدار ہوں گا تو اس سے ہم بستری کروں, اس وقت جو بھی آدمی ہم بستری کرے گا حمل ٹھہر جائے گا اور ایسا بچہ پیدا ہوگا جو قیامت تک زندہ رہے گا. کیسا وہ لجومی ہوگا آپ اندازہ لگا. اب کیا ہوا معلوم, یہ جہاں سوئے تھے وہاں پر وہ جو عورت تھی اس آدمی کی, اس کی بہن اور شوہر دونوں پڑوس میں سوئے ہوئے تھے. یہ بات اس عورت کی بہن نے سن لی اور اس نے بھی چپکے سے دیکھ لیا, اشارے سے جو بتایا کہ کون سی جگہ وہ ستارہ طلوع ہونے والا ہے وہ بھی دیکھتی رہی. اپنے آپ کو تو یہی بتایا کہ میں سو رہی ہوں, دھوکا دیا گویا اس کو. اللہ کا کرنا یہ ہوا, اس آدمی نے یوں کہا میں 40 سال سے مسلسل بیدار ہوں باہر اس ستارے کو تلاش کرنے کے لیے, آج میں تھک گیا ہوں, دن میں سوتے ہوں گے, آج میں تھک گیا ہوں, تھوڑی دیر میں لیٹ جاؤں, تھوڑی دیر میں سو جاؤں. وہ سو گئے, اللہ کا کرنا یہ ہوا وہ سوئے اور ستارہ طلوع ہوا. وہ جو عورت تھی یعنی اس عورت کی بہن, اس نے دیکھ لیا ستارہ, اس نے جلدی سے اپنے شوہر کو اٹھایا اور اپنے شوہر سے ہم بستر ہو گئے, اس کے بجائے وہ ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد یہ بیدار ہوا, ایک دم سے آنکھ کھلی, جب دیکھا اوہ وہ ستارہ تو کب سے طلوع ہو گیا, تو نے مجھے بیدار نہیں کیا. عورت نے کہا مجھے شرم آئی اس کام کے لیے بیدار کرنے میں. یہ کہا تو کوئی حرج کی بات نہیں, چلو یہ موقع تو ہاتھ سے نکل گیا, ہمارے مقدر میں نہیں تھا وہ بچہ, کوئی فکر کی بات نہیں, پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. اب اس ستارے کے بعد ایک دوسرا ستارہ طلوع ہونے والا ہے, اس وقت جو ہم بستری کرے گا ایسا بچہ پیدا ہوگا جو پوری دنیا کا بادشاہ بنے گا. اب تھوڑی دیر انتظار کر, اب میں نہیں سوتا, تیرے بھروسے پر میں نہیں سوتا.
थोड़ी देर हुई वो सितारा नमूदार हुआ, वो अपनी बीवी से अमृतसर हो गया, उसको भी हमल ठहरा, इस बहन को भी हमल ठहरा, दोनों देखने थे। अब हुआ क्या, उसको जब 9 महीने के बाद बच्चा पैदा हुआ उसका नाम रखा खिजर, और इसको 9 महीने के बाद बच्चा पैदा हुआ इसका नाम रखा जुलकरनैन। कुरान में तस्किरा है जुलकरनैन का, वयसअलूनका अन ज़िलकरनैन, ये मोहम्मद ये यहूद आपसे पूछ रहे हैं जुलकरनैन के मुताबिक, जुलकरनैन कौन पूछ रहा है। तो जुलकरनैन क्यों कहा मालूम, इसलिए कि सूरज के दोनों किनारों का वो मालिक था, पूरी दुनिया का बादशाह था, उसका नाम था सिकंदर, पूरी दुनिया का बादशाह बना। लेकिन वो बच्चा उसकी बहन को मिला जो पूरी जिंदगी कयामत तक जिंदा रहने वाला, ये कहते हैं हयातुल जमान में ये वाकया लिखा है जो मैंने आपको बयान कर दिया। ये वाकया भी उन उलमा की दलील है वो जो यूं फरमाते हैं कि नहीं खिजर अल इस्लाम जिंदा है। मैं दोनों दलील को आपको बयान करता हूं, लेकिन अब मैं सही जो कॉल है वो आपको मैं बयान करूं, ये तो मैंने दोनों के दलाइल बयान की, अब सही जो कॉल है वो मैं बयान करूं। सही कॉल किसने बयान किया मालूम, हजरत शेख अहमद तरहिंदी मुजद्दिद अल्फ पानी रहमतुल्लाह अलैह, जिस कॉल को किसने बयान किया, काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह ने तफ्सीर मज़हरी में, और हजरत मुफ्ती शफी का मुफ्ती आजम पाकिस्तान अपनी तफसीर में मारिफुल कुरान में नब्बर अल्लाह मरकदो इस कॉल को बयान फरमाया कि सबसे ज्यादा सही कॉल ये है हजरत खिजर के बारे में कि एक मरतबा मुजद्दिद अल्फ पानी रहमतुल्लाह अलैह को खुद इनके बारे में सवाल पैदा हुआ। तो अल्लाह से दरख्वास्त, बहुत ऊंचे आदमी थे शेख मुजद्दिद अल्फ पानी रहमतुल्लाह, बहुत ऊंचे आदमी थे, ऐसी शख्सियतें कभी कभार पैदा होती है कभी कभार। मुजद्दिद अल्फ थानी क्यों फरमाते, 1000 साल के बाद इस्लाम के 1000 साल हुए अल्लाह के रसूल त्रासम के बाद, 1000 साल के बाद इनको अल्लाह ताला ने दीन की तजदीद के लिए पैदा फरमाया, इस बिना पर इनका नाम है मुजद्दिद अल्फ थानी। दूसरे 1000 के तजदीद करने वाले दीन को वो कौन, शेख अहमद तरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह, मुजद्दिद अल्फ थानी रहमतुल्लाह, बहुत ऊंचे आदमी पूछते हैं। अब उनकी तमन्ना और दरख्वास्त पूरी न फरमाए अल्लाह ताला कैसे हो सकता है, अल्लाह ने उनको जो मर्तबा अता फरमाया इतना ऊंचा दर्जा, हर ऐसी बात से किताबों में अजीब वाकया थे, तफसील में मैं नहीं जाता। मुजद्दिद अल्फ थानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया या अल्लाह हजरत खिजर के बारे में जो बात हो मेरे ऊपर जाहिर फरमा दे। इन्होंने मुराकबा किया, ऐसा मुराकबा अल्लाह ताला से कि अल्लाह जो भी बात हो सही खिजर के बारे में वो मेरे सामने खोल दे या अल्लाह। जब मुराकिब हुए, तवज्जो की मुकम्मल ख्याल एक तरफ कर लिया, यकसुई इख्तियार की, तो अल्लाह ताला ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की रूह को इनके सामने कर दिया। ऐसा बहुत होता है, ये बात एकदम से हमें नहीं समझ में आई, बुजुर्गों के साथ ऐसे वाकियात बहुत होते हैं मुराकबे में। अल्लामा सय्यदी रहमतुल्लाह अलैह काफिल मसलक हैं, 34 मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आमने सामने बैठे हुए आलमे कश्फ में मुराकिब में देखे थे, जिस तरह हम आमने सामने बैठे ना इस तरह 34 मरतबा। ऐसे तो बहुत वाकियात हैं, अजीबो गरीब वाकियात हैं। ये तो इसलिए मैं कहता हूं कि आपको कोई इश्काल ना हो, इसलिए जिंदन के बीच में बात छेड़ देता हूं मैं। अच्छा, तो हजरत मुजद्दिद अल्फ थानी रहमतुल्लाह अलैह मुराकिब हुए, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे, कोई ख्याल नहीं, तो हजरत खिजर अलैहि सलाम की रूह उनके सामने आई, बड़ा इरादा इनसे ही पूछा, हजरत खिजर अलैहि सलाम आए सामने आलम कश्फ में, इसको आलम कश्फ बोलते हैं, गैब जो होता है अल्लाह ताला इसको किसी के सामने खोल देता है। जब वो बहुत ही मुकर्रब और मकबूल और महबूब बंदा होता है, बहुत ऊंचे दर्जे का बंदा होता है, तो अल्लाह ताला गैब का जो आलम होता है इनके सामने खोल देते हैं, इसको बोलते हैं आलम कश्फ। आलम बरज़ख मिसाल के तौर पर कब्र के हालात, गैब के हालात,
हमें पता नहीं कि कब्र में क्या हो रहा है, लेकिन किसी के सामने हालत खुल जा रहे, इसको बोलते हैं आलम कश्फ। ऐसे भी बहुत वाकियात हुई है, एक दो वाकियात नहीं, हजारों वाकियात। अगर वो वाकियात आपको देखने होने तो एक किताब है अल्लामा सय्यदी रहमतुल्लाह किताब रूह, इसके अंदर बड़ी तफसील से अल्लामा सय्यदी ने कलाम फरमाया है। तो मुराफिक हुई हजरत मुजद्दिद अल-थानी रहमतुल्लाह अलैह, तो इन्होंने बराह रात पूछा हजरत खिजर अल इस्लाम से, क्या जिंदा हो या मुर्दा हो? हजरत खिजर अल इस्लाम ने फरमाया, मैं और मेरा भाई इलियास दोनों मुर्दा हैं। ये बात किसने कही? हजरत मुजद्दिद अल थानी रहमतुल्लाह, मैं और मेरा भाई इलियास दोनों मुर्दा हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला चाहते हैं तो हमारी दोनों की रूहों को किसी आदमी की शक्ल में मुतशक्कल करके अल्लाह ताला लोगों की इमदाद के लिए हमारी रूहों को भेजते हैं। ये फरमाया, हमारी रूह पहुंचती है, हमारा जिस्म नहीं, हम तो इंतकाल फरमा चुके हैं। तो ये बात काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमत ने फरमाया और मुफ्ती शफी साहब ने कि ये बिल्कुल सही बात है इनके बारे में कि वो इंतकाल फरमा चुके हैं। और कुरान की आयत से भी पता चलता है और दूसरे बहुत सारे दलाइल हैं कि जिससे यूं पता चलता है आप इंतकाल फरमा गए। क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबूवत है वो खत्मे नबूवत खातिमुल अंबिया है। हजरत खिज़र अलैहि सलाम के बारे में आता है वो नबी थे, और दलाइल है इस पर भी, वो नबी थे। कुरान के आयतों से यूं पता चलता है, कुरान में है वमा फअलतुहु अमरी, जितने वाकया हजरत मूसा अलैहि सलाम के साथ हुए इनके बारे में यूं फरमाया कि मैंने अपने अम्र से, मैंने अपने इरादे से नहीं किया, अल्लाह ने मुझे फरमाया तो मैंने किया। और अल्लाह ताला बराह रास्त इस तरह जो बात फरमाते हैं इसको बोलते हैं वही, और वही जो आती है वो नबी पर आया करती है, इससे उलमा ने यूं फरमाया वो नबी। ये दलील। हाँ, तो खिज़र अलैहिस्सलाम नबी थे, लेकिन एक बात, खिज़र अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जो इल्म अता फरमाया था वो तकवीन का इल्म अता फरमाया था, और दूसरे अंबिया को जो इल्म अता फरमाया था वो तशरीई इल्म था। ये दो किस्में हैं, एक है तशरीई, एक है तकवीनी। तशरीई किसे कहते हैं मालूम? जिसमें अहकाम नमाज ज़कात रोजा हज, इसके बारे में अहकाम, जैसे हमारे रसूल सलाम को जो अहकाम दिए गए कुरान और हदीस की शक्ल में, इसको बोलते हैं तशरीई इल्म। और तकवीनी इल्म किसे बोलते हैं? तशरीई इल्म जो होता है वो अपने इख्तियार में, हम नमाज पढ़ सकते हैं हमारे इख्तियार में, हम ज़कात दे सकते हैं, हम हज कर सकते हैं, हम रोजा रख सकते हैं, ये सब मतलब के कौन से उलूम? तशरीई इल्म होता है। और एक होता है तकवीनी, जो हमारे इख्तियार में नहीं होता, यानी मिसाल के तौर पर जो मुकद्दरात है, बीमार पड़ना, मौत का आना, या मिसाल के तौर पर इसकी तकदीर में फुलानी मुसीबत लिखी हुई है वो होकर रहती है, इसको बोलते हैं तकवीनी इल्म। तो अल्लाह ताला ने हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को तकवीन का इल्म दिया था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तशरीई इल्म दिया गया था। ये दोनों इल्म अलग अलग है। ये तो मैंने मुख्तसर तज़किरा कर दिया हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम का, ताकि आपको ये बात समझ में आए वाकया, इस बिना पर मैंने ये तज़किरा किया। अब क्या वाकया पेश आया था? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ एक मरतबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने लोगों में वाज कह रहे थे बनी इसराइल में। इतने में किसी आदमी ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, हे मूसा अलैहिस्सलाम, क्या अभी सबसे ज्यादा इल्म वाला कौन है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सबसे ज्यादा इल्म वाला। और बिल्कुल सही बात है, नबी को जो इल्म दिया जाता है इतना इल्म किसी को नहीं दिया जाता, लेकिन जो मुकर्रब बंदा होता है उनकी जुबान से इस तरह निकलना, अपनी तरह मंसूब करना इल्म को, ये अल्लाह को अच्छा नहीं लगता। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया, मैं सबसे बड़ा आलिम हूं, अल्लाह को ये पसंद नहीं। क्यों? अगर से उनकी नीयत बड़ाई की नहीं थी, लेकिन बड़ाई का असर आ गया, ऐसा सामने वाला ख्याल कर सकता है कि ये गोया तकब्बुर करता है, बड़ाई करता है, इस तरह का ख्याल आ सकता है। हालांकि हजरत मूसा अलैहि सलाम को कोई तकब्बुर नहीं था, लेकिन इस तरह का ये जुमला ऐसा था जो उनके लिए लायक नहीं था। जो मुकर्रब बंदा होता है, अल्लाह का मकबूल और महबूब होता है, मामूली
बर्दाश्त नहीं, पकड़ फरमाए, मामूली गलती क्यों ना हो इस पर भी पकड़ फरमाए। अब आदम अल इस्लाम देखो, एक मामूली भूल, हालांकि इतनी बड़ी भूल नहीं, दाना खा लिया, तो दाना खाना ये कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं था, लेकिन ऐसी पकड़ फरमाई अल्लाह ताला ने कि जन्नत में से दुनिया में उनको निकाल दिया। जितना आदमी मुकर्रब होता है, अल्लाह का करीबी होता है, उतना उसको एहतियात से रहना पड़ता है। मामूली भी भूल उनकी बर्दाश्त नहीं होती, मामूली भूल को भी माफ नहीं की जाती। अरे आप इतने करीबी होकर आप इस तरह का मामला करते हैं, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जुबान से सिर्फ ये निकला कि मैं सबसे बड़ा आलिम हूँ। वाकईतन बिल्कुल सही बात थी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये फरमाना बिल्कुल 100% यकीनी था, लेकिन इनको हदीस में यूँ आता है, यूँ कहना चाहिए था कि अल्लाह को सबसे ज्यादा इसका इल्म है, वल्लाहु आलम, ऐसा कहना चाहिए था, अल्लाह ज्यादा जानता है, बस ये कहना था, ये नहीं कहा इसको पकड़ आई। ऐसी पकड़ आई मान फौरन अल्लाह की तरफ से वही आई कि मूसा तुम अपने आप को सबसे ज्यादा जानने वाले समझते हो, हमारा एक बंदा मजमाउल बहरैन में है जो आपसे भी ज्यादा जानता है। अब देखो नबी जब ये बात कही तो इल्म की तलब पैदा हुई कि अच्छा दुनिया में मुझसे भी ज्यादा जानने वाला है, लाओ मैं उनसे इल्म हासिल करूं। ऐसी तलब होनी चाहिए कि हमसे ज्यादा कोई जानने वाला हो, लाओ हम पूछे इल्म हासिल करें, उनके पास कौन सा ऐसा इल्म है कि मुझसे भी ज्यादा है, और मुझे अल्लाह ताला ने यूं फरमाया आपसे भी ज्यादा जानने वाला है एक बंदा मेरा। लेकिन बात सही है, उनका जो इल्म था वो तकवीनी था, तकवीनी इल्म के एतबार से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा जानने वाले थे, लेकिन तशरीई इल्म ज्यादा फजीलत रखता है, ये बड़ी याद रखें, तशरीई इल्म ज्यादा फजीलत रखता है तकवीनी इल्म पर, लेकिन इस इल्म के एतबार से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से वो बढ़े हुए थे, इस बिना पर यूं फरमाया कि मेरा बंदा आपसे भी ज्यादा जानने वाला है। नाम नहीं है कुरान में, लेकिन हदीस में पूरी लंबी हदीस है बुखारी शरीफ के अंदर, बहुत सभी हदीस है, हजरत उबै बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हु, और कुरान में तो है तस्कीरा बड़ा तफसील के साथ सूरह कहफ के अंदर है ये। अब हुआ क्या, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तो तलब पैदा हुई इल्म हासिल करने की, या अल्लाह मैं उस बंदे से कैसे मिलूं, वो कहाँ मिलेगा मुझे, मुझे इल्म हासिल करना उनके पास जाकर। तो कहा जहाँ दो दरिया मिलते हैं आपस में दो समंदर, वहां आपको मिलेगा वो बंदा, मुबहम रखा पोशीदा रखा, साफ साफ नहीं बयान फरमाया, ये इम्तिहान दाखिल मिसाल इस्लाम के देखे तो सही वो कितनी कोशिश कर रहे हैं हासिल करने। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अल्लाह वो मुझे कैसे मिलेंगे, कोई अलामत तो बताओ, वो मजमाउल बहरैन तो बात सही है लेकिन उनकी मुलाकात कैसे होगी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अपने साथ एक जमदिन में मछली ले लेना, जहां मतलब कि मछली जिंदा हो जाए समझना वही हमारा बंदा आपको मिलेगा। कुरान में भी कही हदीस में भी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने तोशे के लिए मछली ली और अपने एक साथ में साथी भी लिया, हजरत यूशा बिन नून, ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के औलाद में हजरत यूशा, बाद में अल्लाह ताला ने इनको नबी भी बनाया। इसी को कलाम मजीद में ये जो मैंने आयत तिलावत की वही कौल मूसा लिखता हूँ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने नौजवान साथी से कहा, तो नौजवान साथी कौन था, हजरत यूशा। तमाम मुफस्सिरीन ये फरमाते तो यूं फरमाया कि मछली अपने साथ में ले लो जमदिल में तोशे के तौर पर, तो वो मछली ली साथ में, मछली कितनी थी, एक गज लंबी थी और एक बारिश चौड़ी थी, रिवायत में आता है एक गज यानी 18 इंच लंबी थी यू समझो, और एक बारिश चौड़ी थी कम अज कम पौना फुट या एक फिट चौड़ी थी, इतनी बड़ी मछली थी। यहाँ तक के अभी भी उस मछली की नस्ल बाकी है, अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं एक मुफस्सिर एक ताबी का कौल गालिबन इब्ने अतिया रहमतुल्लाह अलैह का कौल नकल फरमाया, इब्ने अतिया ने फरमाया वो मछली मैंने भी अपनी नजरों से देखी, अभी भी उसकी नस्ल बाकी है समंदर में, लेकिन अजीब मछली है। कैसी है मछली है मालूम, अगर आप देखें इस तरह की मछली तो समझ लेना ये वो मछली की नस्ल है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने साथ ले गए थे, उनका आधा हिस्सा खाया हुआ है और आधा हिस्सा मुकम्मल सही है और आधा सर बाकी है, आधा सर सही तालीम है,
आधा सर खाया हुआ है, एक तरफ की आंख है दूसरी तरफ की आंख नहीं है, हम ऐसे जाहिर में देखे तो वो मछली मुर्दा ही पता चले कि वो मुर्दा है, हालांकि वो जिंदा होती है। क्यों? आधा हिस्सा दोनों साथियों ने खा लिया था, तो आधा हिस्सा बाकी था, तो आधा हिस्सा जो बाकी था वो जिंदा होकर समंदर में चली गई। अभी मैं सुनाता हूं, तो ये मछली की नस्ल है, अभी भी समंदर में ये मछली की नस्ल है। अब क्या हुआ, अल्लाह ताला ने फरमाया अपने साथ मछली को ले लेना, जहां मछली मुर्दा जो आपकी जिंदा होकर चली जावे वहीं हमारा वो बंदा जो आपसे भी ज्यादा इल्म रखता है वो मिल जाएगा, तो कोई हरज की बात। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी हजरत यूसा को साथ में लिया, जमीन में ये मछली, अल्लाह का करना ये हुआ इतना दूर का सफर था लेकिन जर्रा बराबर थकन महसूस नहीं। जब चंद दिन हुए चलते चलते तो इन्होंने कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कि चलो थोड़ी देर यहाँ लेट जाए, इस पत्थर पर अपना सर रख के, इस चट्टान पर अपना सर रख के थोड़ी देर सो जाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सो गए, हजरत यूसा अलैहिस्सलाम की आंख जल्दी खुल गई। जैसे आंख खुली, एक रिवायत में आता है उन्होंने उस समंदर से पानी से वुजू किया, वो पानी था आबे हयात, वो पानी था आबे हयात। आबे हयात का मतलब क्या, ये पानी जिसको भी लगे मुर्दा जिंदा हो जाए, इसको बोलते आबे हयात, जिंदगी का पानी। एक रिवायत में ये भी है और दूसरी रिवायत भी है। तो इन्होंने वुजू किया, वुजू करने के बाद जो पानी के कतरे गिरते हैं वो सीधा एक दो कतरे उस मछली पर गिरे, जैसे ही उस मछली पर एक दो कतरे गिरे वो एकदम से फलांग लगाकर कूदता लगाया और जंबिल में से निकलकर समंदर में अपना रास्ता ले लिया। तो ऋषा कहते हैं मैं तो ताज्जुब में पड़ गया, ये अजीब वाकया देखकर, ये क्या हुआ, अजीब वाकया था ये। हजरत यूसा इन्होंने वो मछली देखी, आधी खा गए थे रस्ते में लेकिन आधी से मुर्दा थी, जैसे ही पानी के कतरा गिरे इसके ऊपर वो फौरन जिंदा हो गई और समंदर में रास्ता ले लिया। और कुरान में है कि रास्ता कैसा बनाया, सुरंग की तरह। मुफस्सिरीन इसके माताहत में फरमाते कि पानी जो था वो बर्फ की तरह हो गया, जिस तरह जमीन में सुरंगे होती है इस तरह, मतलब कि पत्थर जैसा पानी हो चुका और बीच में रास्ता हो गया सुरंग की तरह दूर तक। हजरत यूसा ये देखकर ताज्जुब में पड़ गए कि ये तो अजीब है। अब इतना अजीब वाकया था, हजरत यूसा भी ताज्जुब में पड़ गए लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उठाना मुनासिब नहीं समझा। थोड़ी देर के बाद जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उठे तो हजरत यूसा ये वाकया कहना ही भूल गए। ये भी अजीब बात, कितना अजीब वाकया हुआ था लेकिन कहना भूल गए। कुरान में है, कुरान में है क्या, शैतान ने बुला दिया। अल्लाह फरमा के कि शैतान ने ये वाकया बुला दिया, क्यों, इनको आगे चलाना था, अब शैतान की तरफ से ये सब हो रहा है। दोनों फिर बाद में जब बेदार हुई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत यूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि चलो हम चलते हैं आगे। हालांकि जो जहां वो सोए थे वहां तो समंदर मिलते थे, वहां चट्टान थी, वहां पत्थर था और वहीं मतलब के दो समंदर मिलते थे। एक रिवायत के अतिबार से बहरे फारिस और बहरे रूम, ये दोनों समंदर मिलते थे और ऐसे अजीब मिलते हैं कि एक दूसरे का पानी एक दूसरे में गुदमुद नहीं होता, हलत मलत नहीं होता, ऐसा बिल्कुल सीधे एक लकीर की तरह होता है कि पता भी नहीं चलता। तो इस तरह वो समंदर मिलने की जगह थी। तब हुआ क्या, आगे चले दोनों, यहां तक के कुरान में है एक दिन एक रात मुसलसल चलते रहे चलते रहे चलते रहे, यहां तक कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम तक थक गए। कुरान में लिखे कि हम तक थक गए चल चल। हालांकि इससे पहले कभी शिकायत नहीं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने थकने की, क्या वजह थी कि जहां वो बंदे थे हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम वो सफर उनका मकसूद था, तो जितना मकसूद सफर था वहां तक इनको कोई थकन महसूस नहीं हुई, लेकिन जहां से शैतान ने उनको बुला दिया, जहां से मतलब कि इनको आगे चलना था और आगे चले शैतान के बुलने के बिना पर, वहां से इनको बहुत थकन महसूस हुई। यहां तक कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि नौजवान मैं थक गया हूं, लाओ हमारा तोशा, हमें खाना दो। फौरन ने ईशा फरमाया कि वो हमारा तोशे की बात करते हो, वो तोशा और वो मछली तो वहां जहां हम सोए हुए थे, जहां हमने पत्थर पर सर रखे हम थोड़ी देर सो गए थे, वहां वो मछली ने तो सुरंग बना के रास्ता ले लिया था समंदर में। हजरत मूसा ने फरमा ओहो यही तो वो हमारा मकसूद था, अरे वहां तो हमें वो बंदा मिलने वाला था, आपने मुझे नहीं बताया, क्यों नहीं बताया उस वक्त। हजरत ईशा ने फरमाया कि शैतान ने मुझे बुला दिया, माफ फरमाया। तो वही
उसी रस्ते पर आए। कुरान की आयतें सब है इसमें, तो उसी रस्ते में वापस आए। जब वापस आए एक दिन एक रात चलते रहे, मुसलसल चलते रहे, तो यहां तक के जब पहुंचे जहां वो सोए हुए थे, तो वहां पर एक आदमी चादर ओढ़ के बैठा हुआ था, पूरा बदन चादर में लपेटा हुआ था। एक रिवायत में बैठने का आता है और एक रिवायत में यूं आता है कि वो लेटे हुए थे पूरी चादर में। जैसे उनको देखा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, फौरन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अस्सलामु अलैकुम। जैसे ही सलाम किया उस आदमी ने चादर में से यूं कहा यहाँ क्या था सलाम, यहाँ कौन है सलाम करने वाला। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्यों, कि यहाँ तो कोई ऐसा मुसलमान नहीं है, आप कौन हो। उस आदमी ने पूछा जो चादर में लिपटा हुआ बैठा हुआ था, उस आदमी ने पूछा आप कौन हो, देखिए मूसा, देखिए कौन वो मूसा जो बनी इसराइल के नबी है, देखिए हाँ मैं वही मूसा बनी इसराइल का नबी हूँ। आप कौन हो, वही आदमी हो ने कि जिसका पता अल्लाह ताला ने मुझे बताया आपसे मिलने का, देखिए हाँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, अल्लाह ने आपको जो इल्म अता फरमाया वो इल्म मैं आपसे हासिल करना चाहता हूँ। तो उस आदमी ने यूं कहा आप मेरे साथ सबर भी कर सकते हैं, आपको जो इल्म दिया गया वो इल्म मुझे नहीं दिया गया और मुझे जो इल्म दिया गया वो आपको नहीं दिया गया। इस बिना पर आप अगर मेरे साथ रहना चाहते भी हो लेकिन आप मेरे साथ सबर नहीं कर सकोगे मूसा, मैं सही कहता हूँ फिर आपकी मर्जी बोलो। तो कहा कि नहीं मैं शर्त करता हूँ मैं सबर करूंगा, लेकिन देखो अगर मेरे साथ रहना है इल्म हासिल करना है तो मेरी इत्तिबा करनी है तो एक शर्त, मैं जो कुछ करूं बीच में बोलना मत, कोई सवाल मत करना, बस देखते रहना। अगर जो कुछ बोले तो ये आपकी गलती माफ नहीं की जाएगी। और मैं सही में कहता हूं खुद हजरत सिद्दीक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप मेरे साथ सबर नहीं कर सकोगे इसलिए कि मेरा इल्म अलग है तुम्हारा इल्म अलग है। लेकिन आप कहते हैं कि नहीं मैं आपकी इत्तिबा करना ही चाहता हूँ, मैं शर्त मतलब कि मंजूर करता हूँ कि मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा मैं सबर करूंगा, इस बिना पर मैं आपको साथ में ले लेता हूँ। चलो तो यहाँ तक कि वहां से चल दिए तीनों साथी हजरत मूसा हजरत खिज़र हजरत यूसा अलैहिस्सलाम, तीनों वहां से चले यहाँ तक के समंदर के किनारे आए जहाँ कश्तियां थी। एक कश्ती वाले ने देखा हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को, वो कश्ती वाला पहचानता था क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम तो दूर से आए थे, हजरत यूसा अलैहिस्सलाम इनको तो पहचानते नहीं थे और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को वो कश्ती वाला पहचानता था। तो फौरन कश्ती खड़ी रखी उसने, तो कहा कि आपको आना है, तो हाँ मुझे आना है। तो फौरन तीनों साथी को बिठा लिया, इन्होंने किराए का पूछा कितना किराया होता है, उस किनारे हमें जाना है। कश्ती वाले ने कहा आपसे किराया मैं नहीं लेता, क्यों, खिज़र अलैहिस्सलाम को वो पहचानता था कि ये नबी है और जबरदस्त मतलब कि अल्लाह ताला के मकबूल और महबूब बंदे हैं, इस बिना पर मना किया कि मैं कोई किराया नहीं लेना चाहता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी नबी थे, चेहरे से उनका भी नूर टपकता था, हजरत यूसा भी बाद में नबी होने वाले थे, तीनों ऐसे बुजुर्ग आदमी किसको मिले। इन्होंने कहा कैसी बात करते हो, किराए की आप बात करते हो, किराया मैं नहीं लेता आपको, मैं ऐसे में मुफ्त में छोड़ देता हूँ, चलो कोई हरत की बात नहीं बैठ जाओ। इतने में तीनों बैठे, थोड़ी देर हुई कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कुल्हाड़ी और कुल्हाड़ी लेकर कश्ती का एक तख्ता तोड़ दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये देख रहे थे, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्यों तोड़ा आपने, क्या वजह, एक तो कश्ती वाले ने मुफ्त में हमें बिठाया और आप कुल्हाड़ी से तख्ता तोड़ रहे हैं ताकि दरिया का पानी अंदर आ रहे और सब कश्ती वाले डूब जा रहे, ऐसा क्यों किया। हजरत चिदन ने फरमाया ये पहली जो शर्त आपको मैंने मना किया था कि बोलना मत, मैं जो कुछ कहो क्यों बोले, अब दोनों में इत्तिफाक नहीं होता, क्यों इनका इल्म अलग है इनका इल्म अलग है। अगर खिज़र अलैहिस्सलाम ने मैंने तो पहले से आपको कहा था आप मेरे साथ सबर नहीं कर सकोगे, क्यों आपने बोला, आपने शर्त दी थी मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा मैं जुबान बंद रखूंगा, क्यों आपने इनकार किया, क्यों मेरी बात पर तुमने ऐतराज किया, आपको ऐतराज करने का कोई हक नहीं था, क्यों आपने ऐसा किया, फिर माफ फरमाया नहीं बोलूंगा अब मैं नहीं बोलूंगा बस अब शरत करता हूँ अब मैं बोलूँ तो मुझे न रखना चाहती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये जब ये बात फरमाई कुल्हाड़ी वाली तो उस वक्त यूं फरमाया हाँ ये पहली भूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की थी और भूल गए थे वो जो अहद जो किया था हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम से ये अहद भूल गए थे इस बिना पर उनसे बोल दिया गया। और ऐसे भी याद रखना एक बात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीई नबी थे तशरीई इल्म इनको दिया गया था जो भी शरीयत के खिलाफ होगा
कोई भी ऐसा नबी हो या आलिम हो जिसको इल्म दिया गया हो वो गलत बात देखे, इनको चाहिए कि फौरन टोक दे रहे, ये अंबिया की सुन्नत है। इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने टोक दिया, उनका फरीजा था, उनका फरीजा था टोकना। अगर वो लोग न टोकते तो ये गोया अपना फरीजे में कमी और कोताही समझी जाती। ये अजीब बात है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कभी भी मतलब के ठहरे नहीं, फौरन इनको तंबीह कर दी, टोक दिया, चाहे कोई हरज की बात नहीं, ऐसे वाकयात मेरे सामने ना आ रहे इसकी कोई फिक्र की बात नहीं। लेकिन उनका जो अल्लाह की तरफ से जो फरीजा था, अल्लाह की तरफ से जो इनको शरीयत जो दी गई थी, इस एतबार से वो खामोश नहीं रहे, फौरन इन्होंने फरमा लिया ऐसा आपको नहीं करना चाहिए था। हजरत खिजर इस्लाम ने फरमाया चलो मैंने माफ कर दिया, बस पहली मतलब आपकी भूल हुई इतना पर। इतने में क्या हुआ, कश्ती चलती रही, फिर बाद में वो जो तख्ता तोड़ दिया था, करीब था कि इसके अंदर पानी आ गए तो शीशा रख दिया, कांच रख दिया, या तो बाद उलमा यूं फरमाते हैं कि कांच रख दिया, या बाजा ने यूं फरमाया कांच भी नहीं रखा, लेकिन उनकी करामत उनका मौजूदा था कि पानी अंदर में नहीं आया, वो डूबे नहीं। ये बिल्कुल पुरानी अभी है कि सीधे उस पार उतर गए सब साथ। अब हुआ क्या, कश्ती जा रही थी, आधे रास्ते में पहुंची कि इतने में एक चिड़िया आई, छोटी सी चिड़िया आई। अल्लाह के रसूल साहब फरमाते हैं कि चिड़िया ने समंदर में से एक दो चोंच मार के पानी पिया, एक दो कतरे बस, वो चिड़िया बैठी हुई थी। अगर किधर इस्लाम ने फरमाया ए मूसा, ये अल्लाह के रसूल, वो चिड़िया को देखो क्या कर रही है, पानी पी रही है। अब सुनो कितना पानी पिया उसने, एक दो कतरे, चलो समंदर में से कितना कम हुआ, कि इतना कम क्या हुआ, कुछ भी पता भी नहीं चला। तो सुनो, आपको अल्लाह ने जितना इल्म दिया और मुझे जितना अल्लाह ने इल्म दिया, वो सारा इल्म अल्लाह के इल्म के मुकाबले में ऐसा है जितना चिड़िया ने समंदर में से पानी पिया। समझे बात, हालांकि नबी का इल्म और वो भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इल्म, तौरात जिनको दी गई, हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम का इल्म, तकवीन इल्म, सारे उलूम को जमा किया जा रहा है तो कैसा है अल्लाह के इल्म के मुकाबले में, ऐसा गोया अल्लाह का इल्म समंदर जितना। और इन दोनों को, इन दोनों जो नबी हैं, बल्कि ये दोनों नबी तो क्या, पूरी दुनिया में जितने भी अंबिया तशरीफ लाए और पूरी दुनिया में जितने भी उलमा हैं, जितने भी इल्म वाले, उन तमाम के उलूम को जमा किया जा रहा है, वो तमाम का उलूम कितना है अल्लाह के इल्म के मुकाबले में, गोया समंदर का एक कतरा। ये भी क्यों मालूम, कुरान में है, ये भी समझाने के लिए, वरना इससे भी ज्यादा इल्म है अल्लाह का। ये तो हमारा इल्म तो कुछ भी नहीं, ये कतरा जो हम इल्म कहते हैं ये तो समझाने के लिए, वरना अल्लाह के इल्म के मुकाबले में हमारा एक कतरा भी इल्म नहीं है। अब अंदाजा लगाओ कैसा अल्लाह का इल्म होगा। ये हदीस में है, याद रखना, ये जो मैं आपको वाकया सुना रहा हूँ बुखारी शरीफ में। तो चिड़िया पानी पी के उड़ गई, यहां तक कि वो कश्ती उस किनारे पहुंच गई, सब साथी उतर गए। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, यूसा अलैहिस्सलाम तीनों चल गए। इतने में क्या हुआ, एक बस्ती आई, बस्ती में मैदान था, पहला मैदान था, वहां बच्चे खेल रहे थे छोटे छोटे। इनमें से एक बच्चा बड़ा खूबसूरत था, आता है रिवायत में बड़ा हसीन था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा, सबने देखा बड़ा खूबसूरत था। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फौरन उसका सर पकड़ के अपनी तरफ खींचा और मरोड़ दिया और गर्दन को उसके बदन से जुदा करके फेंक दिया। कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से में आ गए, ऐसे चला ली तो फिर, अरे तुमने ये क्या किया, एक बच्चे को फंतलका हत्ता इज़ा क़त्लहु हत्ता इज़ा लकिया गुलामन, जबकि बच्चा मिला फ़क़त्ला लहू, इसको कत्ल कर दिया। एक रिवायत में है कि इनकी गर्दन मरोड़ के जोर से खींचा और फेंक दी, और एक रिवायत में उसको सुला दिया और छुरी से उसकी गर्दन काट दी, दबा कर दिया। दोनों रिवायत, बस खुलासा क्या, इस बच्चे को कत्ल कर दिया। तो सबसे ज्यादा हसीनो जमील था, मूसा अलैहिस्सलाम से रहा नहीं गया, अरे तुमने ये क्या किया, एक पाकीज़ा नफ़्स मासूम था, बच्चा था, नाबालिग था, कोई कसूर नहीं था, इसके बाद तुमने कत्ल कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से में आ गए। हजरत खिज़र ने कहा, मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था तुम मेरे साथ सबर नहीं करोगे, क्यों तुमने ऐतराज किया मेरे ऊपर, तुमको बस मेरे साथ ऐसे चुपचाप चलने का, कुछ बोलने का नहीं, जो मैं करूं बस देखते रहो, ऐतराज मत करो, क्यों तुमने ऐतराज किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिल्कुल सही बात है, मैंने ऐतराज किया, मुझे माफ फरमा दो, चलो इतनी मरतबा अब मैं नहीं करूंगा, अब मेरी जो भूल हो गए तो हमारा दोनों का
चिराग हो जाएगा, हम दोनों की जुदाई हो जाएगी। अब मैं जरा कोई भूल करूँ तो आप मेरे को माजूर समझे और आप भी माजूर हो, यानी हम दोनों का साथ मतलब कि अब नहीं रहेगा, बस इतना कह दिया। आगे चले, बच्ची को कत्ल कर दिया। आगे चले, इतने में क्या हुआ, उस बस्ती में पहुंचे, वो बस्ती का नाम था इंताफिया और एक रिवायत में आता अलका, वो बस्ती का नाम था। तो इंताफिया जब पहुंचे तो पूरे गांव वालों ने इतनी मकबूल हस्तियां थी, इतनी नेक सूरत अंबिया थे, लेकिन इसके बावजूद किसी ने मेहमान नवाजी नहीं की, किसी ने पानी का भाव भी नहीं पूछा। हालांकि पहले जमाने में क्या, कोई अजनबी मेहमान जब जा रहे मुसाफिर तो कुछ गांव वालों के लिए मेहमान नवाजी करना जरूरी था, और आज भी ऐसा है। अगर कोई मुसाफिर आ जावे, कोई ऐसा न हो उनको खिलाने पिलाने वाला, लेकिन आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह इतने होटल है, इससे कोई हरज की बात नहीं। पहले जमाने में ऐसा नहीं था, होटल नहीं थे। इस बिना पर जहाँ कोई मुसाफिर आ गए उनकी खिदमत करना मुसाफिर की जरूरी था। तो ये तीन आदमी मुसाफिर जैसे थे, नए थे, इस बिना पर उन गांव वाले के जिम्मे उनकी मेहमान नवाजी करना जरूरी थी, लेकिन किसी ने मेहमान नवाजी नहीं की। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत अच्छा, ये कैसे लोग हैं। अल्लाह ने भी फरमाया कि किसी ने मेहमान नवाजी नहीं की, अब अयुबय्यिफुहुमा, इनकी मेहमान नवाजी करने से इनकार कर दिया। अब हुआ क्या, वहां से निकल रहे थे ये तीनों साथ, इतने में एक मकान की दीवार टीढ़ी थी जो गिरने की तैयारी थी, बस अब गिरने की तैयारी थी, यूं समझो। इतने में हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हाथ से टेका लगाया और टेका लगाकर उस दीवार को ठीक कर दिया और अच्छी तरह मरम्मत कर दी। बस इतनी मरम्मत करके चल रहे थे, इतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि अल्लाह के बंदे, आपने दीवार कैसी जगह क्यों मरम्मत, गांव वालों ने तो हमारे मेहमान नवाजी तो की नहीं, अगर आप चाहते तो एक दीवार सीधी करने की उजरत लेते तो कम से कम हमें खाना पीना तो मिल जाता। फौरन हजरत खिज़र ने फरमाया, हाजा फिरा को बहनी वह बहन, तुम मेरे साथ सब्र ही नहीं कर सकते, हर बात पर एतराज करते हो, ये क्या, मैंने पहले से मना किया था, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे, तुम हर बात पर एतराज करोगे, तुमने क्यों एतराज किया, अभी दूसरी मरतबा तो आपने यूं कहा था कि मैं एतराज नहीं करूंगा, अब बस हमारा मतलब कि तुम्हारा मिला बहुत मुश्किल है, आप चले जाओ अपने रस्ते पर, मैं अपने रस्ते पर जाता हूं। फिराक हो गया। आखिर में जाते जाते हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम फरमाया, अब सुनो मैं आपको जो वाकियात हुए ना रस्ते में उसकी वजह में बताऊं, कुरान में भी, लेकिन मैंने जो कश्ती को कुल्हाड़ी से एबदार बना दिया, उसका तख्ता तोड़ दिया, इसकी वजह मालूम, तकवीनी इल्म था, तकवीनी तशरीह ने, इसकी वजह आपको मालूम क्यों मैंने तोड़ा उसका तख्ता, इस बिना पर कि जिस शहर में हम जाने वाले थे वहां का बादशाह बड़ा जालिम है और ये बिचारी कश्ती किसकी है मालूम, मिस्कीनों की है, 10 भाई हैं आपस में, 5 भाई अपाहज हैं, लोले हैं, लंगड़े हैं, अंधे हैं और 5 भाई अच्छे हैं, ये 5 भाई कुछ कमाते हैं और 5 भाइयों की वो खबर भी नहीं रखते हैं, अगर जो ये कश्ती सही सलामत नई थी, ये कश्ती उस किनारे पर पहुंचती, वहां का जालिम बादशाह इस कश्ती पर कब्जा कर लेता, लेकिन मैंने एफआर बना दिया तो एफआर बनाने की बिना पर कब्जा नहीं करेगा, इसलिए मैंने कुल्हाड़ी से ये तख्ता तोड़ा था, आपको क्या मालूम कि आइंदा क्या जुर्म होने वाला है। मुझे क्या मालूम, इसलिए तो मैंने कहा था कि आप सबर करना, अगर आप सबर करते तो एक वाकिया नहीं 1000 वाकिया दिखा दे, कितने, सिर्फ 3 वाकिया हुए, अल्लाह के रसूल सासन ने खुद फरमाया, काश के हजरत मूसा सबर करते तो हमें नई नई बातें जानने को मिलती। चलो एक बात बीच में कह दी, अल्लाह के रसूल सासन क्या फरमाते, हजरत मूसा सबर करते तो हमें नई नई बातें जानने को मिलती, चलो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब होते तो ये फरमाते, तो क्यों आलिमुल गैब समझते हैं बाद लोग, आलिमुल गैब होते तो खुद फरमाते कि क्या क्या वाकियात होने वाले हैं, अल्लाह को तो मालूम है, अल्लाह को तो मालूम है कि कौन कौन से वाकियात होने वाले थे, लेकिन अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आलिमुल गैब है तो क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया कि ये वाकियात होने वाले थे, ये तो बीच में मैंने जिम्मन कह दिया। खैर चलो, अब हुआ क्या, हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुनो मैंने बच्चे को जो कत्ल किया ना, क्यों कत्ल किया,
अल्लाह की तरफ से मुझे ये इल्म दिया गया, ये बच्चा अभी नाबालिग है, बड़ा होने के बाद काफिर बनने वाला था। कुरान में भी काफिर बनता और बड़ा सरकश बनता, बड़ा जालिम बनता। उनके माँ बाप बड़े अच्छे हैं, नेक साले हैं और बच्चे से मोहब्बत भी है, कहीं ऐसा न हो गए कि ये बच्चे की मोहब्बत के बिना पर उसके वालिदैन भी काफिर हो जाए। तो इनके वालिदैन को मैंने कुफर से बचाया, जहन्नम से बचाया और बच्चे को भी मैंने जहन्नम से बचाया, बच्चे को भी, क्योंकि ये बच्चा बड़े होने के बाद काफिर होता तो ये बच्चा जहन्नम में जाता, सिर्फ अकेला जहन्नम में न जाता बल्कि अपने वालिदैन को भी काफिर बनाकर जहन्नम में ले जाता। इस बिना पर पहले से मैंने इस बच्चे को कतल कर दिया कि बच्चा भी जहन्नम में न जावे, उसके वालिदैन भी जहन्नम में न जावे। मूसा अलैहिस्सलाम का हृदय तो अच्छा ऐसा था, तब तो बहुत अच्छा हुआ आपने कतल कर दिया। तो उस वक्त सबर करते ना, क्यों बोले आप, वरना इससे भी अजीब बात हमने आपको दिखाया। हमें भी ये होता है कि काश के सबर करते हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो कितना अच्छा होता। 1000 अजूबे होते हयातुल हैवान में लिखा है, कितने अजूबे और कैसे अजीब और गरीब वाकियात, 1000 हिजरत अलैहिस्सलाम ने फरमाया 1000 वाकियात में आपको बताना, लेकिन क्या करें आपने सबर नहीं। और फिर बाद में फरमाया कि ये जो दीवार मैंने सीधी की, सुनो क्यों मैंने सीधी की, उस दीवार के नीचे खजाना था। हदीस में आता है अल्लाह के रसूल का फरमा दे, सोने और चांदी का खजाना था और उसमें एक तख्ती भी थी, तख्ती के ऊपर लिखा हुआ था, जिस तरह हमारी प्लेट होते हैं ना लिखने के लिए, इस तरह एक तख्ती थी उसके अंदर लिखा हुआ था। बहुत सारी मुफ्तियां बड़ी तफसील है, मालिकुल कुरान में भी है, तफसीलों में भी है, तफसील मज़हरी में भी बहुत तफसील है क्या क्या लिखा हुआ था। उनमें से सिर्फ दो बातें मैं आपसे कहता हूँ, उनमें से एक तो सबसे पहले लिखा हुआ था बिस्मिल्लाह, इस उम्मत को बिस्मिल्लाह मिलने वाली वो पूरी बिस्मिल्लाह लिखी थी, और आखिर में जो बात लिखी हुई थी वो थी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस तख्ती में। तो क्या फरमाया हजरत सीदर इस्लाम ने, इस दीवार के नीचे खजाना था, किसका, ये जो जिसकी दीवार थी उनमें बिचारा एक यतीम बच्चा है, यतीम बच्चों की दीवार थी, उनका वालिद बड़ा नेक था, बड़ा सालेह था, तो अल्लाह ने नहीं चाहा कि उनका वालिद तो नेक हो और उनकी औलाद आइंदा मिस्किन रहे, फकीर रहे, मोहताज बने। इस बिना पर ये बच्चे जब बड़े होंगे, पहले जमाने में बैंक नहीं होती थी बल्कि लोग क्या करते थे, नीचे अपने घरों में खोदते थे और फिर बाद में खजाना पूरा सोने चांदी का दिरहम और दीनार वही रख छोड़ते थे। तो यहाँ पर जो मकान है उसका जो असल मालिक है, जो आदमी जो है ना, वो बड़ा नेक सालेह था, बड़ा नेक आदमी था, अल्लाह ने नहीं चाहा कि वो नेक हो और उनकी औलाद आइंदा चलकर मोहताज बने। इस बिना पर मैंने दीवार को सीधा इसलिए कर दिया, अगर दीवार को सीधा न करता तो दीवार गिरने वाली थी, तो ये दीवार क्या करती, उस खजाने को छुपा देती, आइंदा ये बच्चे महरूम हो जाते अपने खजाने से, सोने चांदी से। इस बिना पर मैंने, अल्लाह ने मुझे ये फरमाया दीवार सीधी कर दो, लेकिन आपसे सफर नहीं हुआ, इस बिना पर ये हुआ। इसीलिए उलमा फरमाते कुरान से भी कि जिनके वालिदैन नेक होते उनका असर उनकी 7 नस्ल तक पहुंचता है। उलमा ने बातें लिखी है और बड़े वाकियात भी लिखे हैं, सिर्फ एक वाकिया में मुख्तसर सुना दो आपको। तारीख का वाकिया है, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह बड़े अजीब हालात थे इनके, तो इनको उमर सानी कहा जाता है, इनकी जो बादशाहत थी इनको खिलाफत की ताबीर किया जाता है। अल्लाह के रसूल आसम के मनहज पर, इनके रस्ते पर, उनके तरीके पर इन्होंने खिलाफत चलाई थी। इस बिना पर इनको खलीफा राबे खलीफा राशिद कहा जाता है, उमर सानी कहा जाता है। उनके 11 लड़के थे, सब नौजवान, और हिशाम बिन अब्दुल मलिक इनसे पहले बादशाह थे, उनके भी 11 लड़के थे, लेकिन हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज बड़े नेक थे, बड़े अजीब थे, अल्लाह वाले थे, अजीब इनके हालात है। अब अंदाजा लगाओ इनकी हुकूमत के जमाने में शेर और बकरी दोनों साथ में पानी पीते थे, शेर की मजान नहीं कि बकरी के ऊपर हमला करे, उनके इंसाफ का असर जानवरों के ऊपर भी था, तो इंसानों पर कैसा होगा अंदाजा। कोई चोरी करने वाला नहीं था, कोई जकात लेने वाला नहीं था, कितना अमन था और इतने सब मालदार थे लोग। 2 साल तक ऐसी हुकूमत थी। वो उमर बिन अब्दुल अजीज, उन्होंने 11 लड़के छोड़े। जिस वक्त इंतकाल हुआ, इतना बड़ा बादशाह, अभी फिलहाल यूं समझो 15 मुल्क हो गए, इतना बड़ा बादशाह, लेकिन इन्होंने मीरात में कितना रुपया छोड़ा मालूम, सिर्फ 19 दिन, 17 दिनार कुछ था। अजीब बाकियात है।
اب ان کی تفصیل پر واقعی اصل آنکھوں میں سے آنسو ٹپکنے لگے. حضرت عمر بن عبدالعزیز کی زندگی اگر ہم پڑھیں آنکھوں میں سے آنسو ٹپکنے لگے کہ انہوں نے کیسی زندگی گزاری. اللہ اکبر. جب تک خلیفہ رہے نا وہاں تک اپنی بیوی کے پاس بھی نہیں گیا. آپ اندازہ لگاؤ 2 سال تک انہوں نے غسل جنابت نہیں کیا تھا. ایک جوڑ کپڑا تھا بس اپنے پاس. اتنا بڑا بادشاہ آدھی دنیا کا بادشاہ تھا لیکن جب انتقال ہوا تو کتنے تھے 17 دینار. ان میں سے 5 دینار تو کہاں کفن خریدنے میں گئے, 2 دینار قبر کھودنے میں گئے, 10 دینار باقی رہے. اور 10 دینار کو تقسیم کتنوں میں کرنے کا, 11 بچوں کو. تو اس کے درہم لیے گئے تو ہر بچے کو کم از کم 10-10 درہم یا 19-19 درہم میں آئے. بس یہ میرا. لیکن ان کے والد سب نیک تھے. اللہ تعالیٰ نے امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ غالباً یوں فرماتے ہیں, میں نے ہشام بن عبد الملک کے بھی 11 لاکھ لڑکے تھے لیکن ہر لڑکے کے لیے 10 لاکھ دینار چھوڑے تھے. کتنی دولت. لیکن میں نے اپنی نظروں سے دیکھا. امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہشام بن عبد الملک کی اولاد بھیک مانگتی تھی اور عمر بن عبد العزیز کی اولاد اگرچہ ان کو میراث میں صرف 19 درہم ملے تھے لیکن میں نے دیکھا ہر بڑے بڑے شہر کے گورنر اور حاکم حضرت عمر بن عبد العزیز کے لڑکے ہوتے تھے. کتنے مالدار. آپ اس سے اندازہ لگاؤ. ایک وقت پر تو حضرت عمر بن عبد العزیز کے ایک لڑکے نے 100 گھوڑے مال ساز و سامان کے جہاد میں انہوں نے صدقہ کیا. آپ اندازہ لگاؤ. اور ایک طرف ہشام بن عبد الملک کا لڑکا بھیک مانگتا تھا اور ایک طرف عمر بن عبد العزیز کی اولاد دے. اس سے علماء نے یہ فرمایا جن کے والد نیک ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو ضائع نہیں فرماتا. اور قرآن میں بھی وہ ہوا یتولی الصالحین. اللہ تعالیٰ صالحین کا ذمہ دار ہے. بس اپنے بچوں کو صالحین بناؤ انشاءاللہ آپ دنیا کی فکر مت کرو. دیکھو پھر بعد میں کیا ہوتا ہے. لیکن آج کل ہماری حالت ایسی ہے ہماری نوجوان لڑکیوں کو جب تک وہ ڈگری حاصل نہیں کرتی وہاں تک ہمیں چین نہیں پڑتا. اور اس کا جواب کیا دیتے ہیں معلوم کہ اچھا ہے پھر بعد میں وہ نوکری کرے گی پیسہ کمائے. ارے اپنی لڑکیوں کو نیک صالحہ بناؤ وہ اپنے بچوں کی تربیت کرے گی. جتنا مقدر ہے انشاءاللہ دنیا اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ دے گا اور وہ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی. تو ہماری لڑکیوں کو ہم نے اچھی تربیت کی تو کیوں اللہ نے وعدہ فرمایا کیوں اللہ کے وعدے پر ہمارا بھروسہ نہیں. وہ یہ تو اللہ والی ہے وہ نیک لوگوں کا ذمہ دار ہے. چلو خیر یہ تو بیچ میں بات آئی تھی. تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا یہ دیوار جو تھی ایک نیک آدمی تھی نیک آدمی کی تھی اس بنا پر میں نے ایسا کیا. یہ واقعہ تو ہو چکا یہ واقعہ. تو یہ 3 جوابات دیے. تینوں جوابات سورہ کہف کے اندر ہے 15ویں پارے میں اور 16ویں پارے میں. تو یہ واقعہ بڑا اہم ہوا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ بھی میں نے آپ کو بیان کر دیا. اور ایک واقعہ میں آپ کو بیان کر دوں مختصر پر اپنی بات میں پوری کروں. 1 گھنٹہ ہونے آیا اور دوسری جگہ تو شاید 8 بجے نماز ہوگی نا یہاں 8:15 ہے اس لیے میں جلدی سے پورا کر دیتا ہوں. الحمدللہ یہ ہماری جو بات چلتی ہے 15 اتوار سے چلتی ہے اللہ کا شکر ہے. یہ جو ہمارا رکوع ہوا یا بنی اسرائیل مجھے خود پتا نہیں تھا کہ میں اتنا تفصیل سے آپ کو میں بیان کروں گا. مجھے پہلے بھی اتنا معلوم نہیں تھا کہ اتنی تفصیل سے میں آپ کو یہ واقعات سناؤں گا. یہ جو میں نے واقعات سنائے پورا یہ 2 رکوع 3 رکوع کا خلاصہ میں نے بیان کر دیا. تو آخری واقعہ ہمارا واقعہ شروع کس سے ہوا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے. اب واقعہ ختم کہاں ہوگا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات پر. تو وفات کا مختصر واقعہ سنوں گا. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی خلوت گاہ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. اتنے میں ایک اجنبی آدمی آیا اور آ کے فوراً یوں کہا سلام نہیں کچھ بھی نہیں اور یوں کہا اپنے رب کو جواب دو. عجیب رب کا. آپ اپنے رب کو جواب دو یعنی کیا مطلب اس کا. آپ کا رب آپ کو بلاتے ہیں یعنی موت کے لیے تیار ہو جاؤ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تو کون اجنبی میری خلوت گاہ میں آنے والا اور فوراً اس طرح کہتا ہے کہ اپنے رب کو جواب دو. ایک تماشا مارا اس کی ایک آنکھ کھول دی. حدیث میں اس نے چلا لی کیوں حضرت ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام انسان کی شکل میں آئے. ایسا ہوتا ہے حضرت جبرائیل بھی آتے تھے انسان کی شکل میں. حضرت